क्या आपको पता है दुनिया में सबसे महंगा एरोप्लेन कौन सा है? बहुत संभव है कि आपको दुनिया के सबसे महंगे विमान की झलक पहले ही मिल चुकी हो। नॉर्थरोप ग्रूमन B-2 स्पिरिट 1997 के बाद से दुनिया का सबसे महंगा विमान माना जाता है। रिपोर्ट की गई कॉस्ट पर यूनिट 1997 में $737 मिलियन थी, लेकिन जब इसे संयुक्त राज्य वायुसेना में शामिल किया गया तो लागत बढ़ गई। औसतन कॉस्ट $2.13 बिलियन प्रति विमान थी। क्या आपको ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने में रुचि है? कमेंट करके बताइए।